सब्सक्राइब कीजिए हमारे और आपके चैनल टेक्नोडॉट को सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा, ताकि मैं कभी भी कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप लोग उस वीडियो को इजीली देख पाएंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। तो आज हम लोग क्विक अनबॉक्सिंग और क्विक रिव्यू करने वाले हैं Xiaomi Redmi Note 4X को। जी हाँ, आज हम लोग Redmi Note 4X को अनबॉक्सिंग करेंगे। तो अगर आप ये फ़ोन लेना चाहते हैं तो आप गियर बेस्ट से जाके ले सकते हैं, लेकिन आपको कुछ एक्स्ट्रा पैसा देने होंगे गियर बेस्ट में। तो फ़ोन का पैकेजिंग आप देख सकते हैं, वाइट कलर में बॉक्स को दिया गया है। तो काफ़ी सिंपल सा पैकेजिंग, जैसे कि आपको Redmi Note 4X में दिया गया है, जहाँ पर आपको बगल में एक Note 4 लिखा गया है। और इसे मैंने चाइना से ऑर्डर किया, इसलिए आपको चाइनीज़ भाषा में दिख रहा होगा। तो यहाँ पर लिखा हुआ है 3GB रैम और 32GB इंटरनल मेमोरी वाला मैंने ऑर्डर किया। आप देख सकते हैं 3GB रैम और 32GB इंटरनल मेमोरी वाला। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं कि हमें बॉक्स में और क्या क्या मिलेगा। तो फ़ोन में आपको एक मिलेगा 5.5 इंच का डिवाइस, और देखते हैं कि हमें और क्या क्या मिल रहा है। तो यहाँ पर आपको चार्जर दिया जा रहा है, जो कि फास्ट चार्जर को सपोर्ट नहीं करता है। जी हाँ, ये फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट नहीं करता है, जैसे कि आपको Redmi Note 4 में मिल रहा था उसी तरह से दिया जा रहा है। और यहाँ पर आपको एक USB केबल दिया जा रहा है, जिससे आप चार्ज कर पाइएगा। तो चलिए देखते हैं कि फ़ोन कैसा है। तो फ़ोन का लुक काफ़ी अच्छा है, आपको Redmi Note 4 की तरह ही फ़ोन का लुक है। आप देख सकते हैं कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं है फ़ोन में। आपको इसमें मिलेगा 5.5 इंच का डिवाइस, जिसकी रेजोल्यूशन होगी 1080 इंटू 1920 पिक्सल के साथ। जी हाँ, 1920 पिक्सल इंटू 1080p के साथ आपको इसकी रेजोल्यूशन होगी। एक हैंडी फ़ोन है, 5.5 इंच का डिवाइस है, बट आप इसको एक हैंड से ईजिली चला सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है। तो अगर आप ये फ़ोन लेते हैं गियर बेट से तो आप वहाँ जाके ले सकते हैं, लेकिन आपको एक्स्ट्रा पैसे देने होंगे, क्योंकि ये फ़ोन अभी इंडिया में अवेलेबल नहीं है, आपको चाइना से ऑर्डर देना पड़ेगा। तो फ़ोन का ओवरलुक काफ़ी अच्छा है। आपको कंट्रोल पैनल दिया जा रहा है, अगर आपको फ्रंट में वाइट कलर का दिया जा रहा है और बैक में आपको गोल्ड कलर का डिज़ाइन दिया गया है। तो फ़ोन का ओवरलुक काफ़ी अच्छा है, काफ़ी गुड लुकिंग फ़ोन है। एक हैंडी फ़ोन है, ज़्यादा कुछ नहीं है। यहाँ पर आपको कैमरा दिया जा रहा है, जो कि 5 MP का आपको फ्रंट कैमरा मिलेगा और 13 मेगापिक्सल का आपको बैक कैमरा। यहाँ पर आपको कंट्रोल पैनल दिया जा रहा है, जिसके चलते आप उसको फ़ोन को यूज़ कर पाइएगा। तो बैक काफ़ी साफ़ है। यहाँ पर आपको एक फिंगरप्रिंट का सेंसर दिया जा रहा है और फ़ोन का देखने में काफ़ी अच्छा है। लाइनिंग दी गई है फ़ोन की डिज़ाइन के लिए। तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है, गुड लुकिंग फ़ोन है, एक हैंडी फ़ोन है। आपको यहाँ पर एक स्पीकर दिया जा रहा है, एक चार्जिंग का स्लॉट दिया जा रहा है, बट एक स्पीकर जो साइड वाला है वो काम सिर्फ डिज़ाइन है, सिर्फ एक स्पीकर ही काम करता है। तो फ़ोन का ओवरलुक काफ़ी अच्छा है। तो चलिए देखते हैं आप फ़ोन में हमें क्या क्या, और देखते हैं कि फ़ोन में हमें और क्या क्या फीचर्स देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ़ोन के ये स्पीकर्स है। आपको एक स्पीकर मिलेगा, एक स्पीकर सिर्फ डिज़ाइन दिया गया है, एक स्पीकर सिर्फ डिज़ाइन के लिए दिया जाता है। तो इसमें मैं बताया था, इसमें आपको मिलेगा 5.5 इंच का डिवाइस, जिसकी रेजोल्यूशन होगी 1080 इंटू 1920 पिक्सल के साथ। इसमें आपको मिलेगा 2 GHz का ऑक्टा कोर का प्रोसेसर स्नैपड्रैगन 625 के साथ। जी हाँ, स्नैपड्रैगन 625 के साथ आपको इसमें ऑक्टा कोर का प्रोसेसर देखने को मिलेगा। 5.5 इंच का स्क्रीन साइज़ है, फुल HD डिस्प्ले होगा इसमें आपको 401 PPI के साथ। यह IPS का LCD स्क्रीन होगा, तो काफ़ी अच्छी बात है। इसमें आपको मिलेगा 3GB की रैम और 32GB का इंटरनल मेमोरी, जो कि आपको बॉक्स में ही लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा। एंड्रॉइड का इसमें आपको 6.0 मिलेगा, मार्च मिला। जी हाँ, 7.0 का अपडेट अभी तक नहीं आया है, तो आपको फ्यूचर में मिलेगा या नहीं मिलेगा ऐसी कोई अभी इन्फॉर्मेशन हमारे पास अवेलेबल नहीं है। 13 MP का आपको इसमें बैक कैमरा मिलेगा और 5 MP का इसमें आपको फ्रंट कैमरा मिलेगा। और आपको एक फिंगरप्रिंट का स्कैनर भी दिख रहा होगा, जो कि एक अच्छी बात है सेल्फी लेने के लिए और आपको फ़ोन को लॉक और अनलॉक करने के लिए। 4100 mAh की इसमें आपको बैटरी दी जा रही है, जैसे कि आपको Redmi के फ़ोन में मिलते हैं 4100 mAh की बैटरी, जो कि Redmi 4 अभी लॉन्च हुआ है इंडिया में, तो उसमें भी आपको 4000 mAh की बैटरी दिख रही होगी। तो मैंने कुछ पिक्चर्स लिए हैं, तो आप देख सकते हैं आपको 13 MP का बैक कैमरा मिलेगा और 5 MP का फ्रंट फेसिंग कैमरा मिलेगा। आपको जो कैमरा मिलेगा उसमें आपको मिलेगा डुअल कलर LED फ्लैश के साथ, तो अच्छी बात है। इसकी जो बैटरी है उसको आप रिमूव नहीं कर सकते हैं। तो फ़ोन ओवरलुक काफ़ी अच्छा है, काफ़ी गुड लुकिंग फ़ोन है, तो काफ़ी अच्छा है। अगर आप लेना चाहते हैं तो गियर पे से जाके ले सकते हैं। अगर आप वेट करना चाहते हैं तो इंडिया में कब लॉन्च होगा, तो आप इसको वेट कर सकते हैं। ओवरऑल फ़ोन काफ़ी अच्छा है, काफ़ी गुड लुकिंग फ़ोन है, काफ़ी एक्सपेंसिव भी फ़ोन नहीं है, आप इसको इजीली बाय कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद होगा कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसका आंसर जरूर दूंगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। प्लीज़ हिट द सब्सक्राइब बटन फॉर मोर वीडियोज़। थैंक यू।